मुझे मोमोज खाना है। ठीक है ज्योति। भैया प्लीज एक प्लेट मोमोज दे दो। भागो यहाँ से भिखारियों, ये दुकान फ्री में खाने के लिए नहीं है। भैया हम गरीब है ना, इसलिए सब हमें मारते हैं। तुम रोना मत छोटी, मैं तुम्हारे लिए ढेर सारे मोमोज लाऊंगा। भैया कुछ काम मिलेगा यहाँ? चल भाग यहाँ से। क्यों ना, मिट्टी से कुछ बना के बेचता हूँ। भैया सब पैक करो, कितने सुंदर मटके हैं। भैया सारे मोमोज पैक कर दो। छोटी मोमोज खाओ। थैंक यू भैया। मेरे भैया के लिए लाइक और फॉलो जरूर करना।